दोस्तों ये जो साउंड है ये सुनने में बहुत ही भद्दा लगता है, ऐसा लगता है बाइक नहीं टेम्पो चल रहा हो। तो जो बाइक है अपाचे RTR 200 या फिर 160 4V मॉडल, उस पर ये प्रॉब्लम आ रहा है और आता ही है। अगर आपके बाइक में अभी तक नहीं आया है तो आएगा, ठीक है। इसलिए ये वीडियो आप ज़रूर देखो। अगर आप शोरूम में जाओगे तो वहाँ कहा जाएगा कि साइलेंसर पूरा चेंज कर दो, आपको इतने खर्च हो जाएंगे। लेकिन नहीं, ये सबसे अच्छा मस्त उपाय है, एकदम सस्ता। अगर आपकी बाइक वारंटी में है तो फिर ठीक है, नहीं तो फिर सबसे अच्छा उपाय यही है। क्योंकि यार साइलेंसर चेंज करने में उतना खर्च कौन करेगा। जब मैंने पूछा ये प्रॉब्लम होता क्यों है, ऐसा साउंड जो है वो आता क्यों है, तो इन्होंने बहुत अच्छा आंसर दिया, आपके साथ मैं शेयर करूँगा। जो लोग ये साउंड पहली बार सुन रहे होते हैं उनको ये कन्फ्यूज़न रहता है, ये साउंड आ कहाँ से रहा है, कहीं इंजन के अंदर कुछ तो नहीं हो गया। तो वो सब कुछ ज़रूर एक बार चेक करते होंगे। लेकिन दोस्तों ये जो साउंड है ये साइलेंसर से ही आता है। और ये जो प्रॉब्लम है ये पुरानी में तो आ ही रही है, नई में भी आ रही है। क्योंकि एक बाइक आई हुई थी उसमें भी ये प्रॉब्लम आया था। तो खैर वो बाइक वारंटी में थी, इसलिए उसको शोरूम भेज दिया गया। वहाँ उसका नया एग्जॉस्ट साइलेंसर लग गया, इसलिए दिक्कत नहीं है। लेकिन जो पुरानी है वो सब में यही जुगाड़ लगाया जा रहा है और ये बेस्ट है। दोस्तों शायद आपको दिख रहा होगा, देखिए अंदर एक पाइप है। तो जब बाइक स्टार्ट करते हैं और वो जो पाइप है वो वाइब्रेट करता है, तो ये जो ऊपर का जो लेयर है स्टील का उस पर टकराता है, तो फिर उस तरह से साउंड आता है। और ये जो बात था ये मुझे इन्होंने बताई। खैर आपका और मेरा भी डाउट जो है आखिर ऐसा क्यों होता है वो क्लियर हो गया होगा। और ये इन्होंने कहा कि जो आयरन का जो होता है उस पर इस तरह का साउंड नहीं आता है, इसलिए उस पर टेंशन नहीं है। दोस्तों कभी अगर मौका मिला तो मैं साइलेंसर को खोल के अच्छे से मैं आपको दिखाऊंगा कि अंदर क्या होता है, आखिर क्यों ऐसा आवाज़ क्यों साउंड आता है, ठीक है। दोस्तों इस साइड से वेल्डिंग हो चुका है, अब साउंड सुन लेते हैं। साउंड सही लग रहा है। उस साइड से वेल्डिंग हो चुका है, अब इस साइड से भी वेल्डिंग कर देंगे। दोस्तों उस साइड से आपने देखा था, अब इस साइड से भी आप देख लो। ये रहा, पहुंच गया वहाँ तक। अब दोनों को मिला के वेल्डिंग मार देने से क्या होगा कि फिक्स हो जाएगा। फिर इस तरह का साउंड नहीं आएगा जो आ रहा था वो टेम्पो वाला, ठीक है। तो अब साइलेंसर चेंज करने का कोई ज़रूरत नहीं है। सस्ता में काम अच्छा कहते हैं ना, बस वही हो गया फिक्स। तो लाइक शेयर और कमेंट तो बनता है, तो बने रहिए वीडियो में।